हेलो, वेलकम बैक वंस अगेन इन फंडामेंटल्स ऑफ आईसीटी सब्जेक्ट. सो इन आवर लास्ट लेक्चर वी हैव अंडरस्टूड व्हाट डू यू मीन बाय कंप्यूटर, व्हाट इज अ कंप्यूटर. सो वी हैव सीन द कंप्यूटर इज नथिंग बट इट इज एन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस दैट एग्जीक्यूट्स द इंस्ट्रक्शंस इन अ प्रोग्राम. सो व्हाट एवर द इंस्ट्रक्शन वी विल गिव टू अ कंप्यूटर सिस्टम, इट विल एग्जीक्यूट इट सिक्वेंशियली प्रॉपरली in a sequencing manner. Then we have seen what are the four components involved in computer system. So the four components which involve in computer system are nothing but some input devices, some storage element for storing purpose for data storage. The main thing is processor, in which all the thinking actions, all the brain work is taken care. Then further we have seen some of the output devices also involved in a computer system. So these all are the four components which are involved in a computer system. Then we have seen what do you mean by hardware and what are the hardware components involved in computer system. So the thing, the physical part of the computer system that you can actually touch is known as hardware. The thing which we are physically able to touch involved in computer system are known as hardware of computer. The example of hardware such as monitor, keyboard, microphone, mouse, CPU, camera, scanner, printer, etc., etc., all these are known as hardware component of computer system. The next we have seen software. The software is nothing but it is a program which is used for controlling the hardware. Software is nothing but it is a list of programs, it is a list of certain codes, instructions that actually control our hardware. So without software, the hardware is meaningless. Like similarly, I have given you the example in our last lecture that how our human body is meaningless without a soul. So soul is just acting like a software, and our physical body is just acting like a hardware of a computer system. Okay, so you have understood what is the role of software. The software is only responsible for controlling, for operating, for hardware. Without software, the hardware will be meaningless, nothing. So what are the different examples of software we have seen in our last lecture? Adobe Reader, Microsoft Excel, Word, PowerPoint. So these all are the software involved in computer system. Then in the last, we have understood what do you mean by operating system. So operating system, it is nothing but it is a large program made up of smaller program that actually control the CPU, how to communicate with other hardware components. So operating system, it is nothing but it is a front face of a user. Whenever we on the PC, the first thing appear to us is operating system only. So with the help of operating system, we are communicating, the users are communicating with the different hardware of computer. So operating system is must for us for communicating the different hardware of computer system. In other words, operating system make computers user friendly. If the operating system is very well advanced, then it is very easier for us to operate the computer system. What are the different examples of operating system we have seen? The different examples of operating system such as the older version of operating system such as Windows 7, XP, Vista. Now later we have updated in the new versions of operating systems such as Windows 10, Windows 12 and so on. ठीक है, तो समझ में आ रही बात आप लोगों को मैंने क्या बताया. तो हम लोग ने लास्ट लेक्चर में अपना ऑपरेटिंग सिस्टम तक अंडरस्टैंड किए थे. ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में ये जाने थे कि ये एक लार्ज प्रोग्राम होता है जो स्मॉल प्रोग्राम को कंबाइंड करके फॉर्म होता है, और ये रिस्पॉन्सिबल होता है कंप्यूटर को और यूजर के बीच में इंटरेक्शन बनने के लिए, कम्युनिकेशन करने के लिए. विद द हेल्प ऑफ सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम, विद द हेल्प ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम हम क्या कर पाते हैं, कंप्यूटर सिस्टम के जितने भी डिफरेंट पार्ट्स हैं उनके साथ में क्या कर पाते हैं, कम्युनिकेट कर पाते हैं.
और ये क्या है? बनाता है एक यूजर फ्रेंडली रिलेशन, बनाता है यूजर के बीच में और कंप्यूटर सिस्टम के बीच में। तो जब भी हम पीसी ऑन करते हैं, सीपीयू ऑन करते हैं, तो सबसे पहले जो चीज हमारे सामने जो अपीयर होती है वो ऑपरेटिंग सिस्टम ही होती है। नाउ टुडेज टॉपिक ऑफ आवर लेक्चर, जो आज हम लोग आगे बढ़ेंगे, कुछ डिफरेंट डिफरेंट और पार्ट्स ऑफ द कंप्यूटर सिस्टम के बारे में जानेंगे। तो दैट इज सीपीयू, माइक्रोप्रोसेसर। माइक्रोप्रोसेसर के बारे में अंडरस्टैंड करेंगे सीपीयू। तो फर्स्ट ऑफ ऑल द सीपीयू स्टैंड फॉर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, विच इज द ब्रेन ऑफ आवर योर कंप्यूटर। तो सीपीयू जो है वो क्या है, बहुत मेन पार्ट है कंप्यूटर सिस्टम में, जिसको क्या कहते हैं, ब्रेन ऑफ योर कंप्यूटर। व्हाई इट इज नोन एज ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, बिकॉज इट डज ऑल द थिंकिंग फॉर द कंप्यूटर एंड प्रोसेस ऑल द इंफॉर्मेशन टू बी टर्न इनटू फाइल्स ऑन योर कंप्यूटर। तो जितना भी थिंकिंग का काम है, माइंड का काम है, जो भी एक्शन हम लोग को कैलकुलेशन वगैरह करना है या जो भी टास्क हम लोग को देना रहता है, वो सब कहाँ से ऑपरेट होता है, कहाँ से प्रोसेस होता है, सीपीयू से। तो ये जो माइक्रो प्रोसेसर चिप जो होती है, जो कंप्यूटर सिस्टम मदरबोर्ड में लगी रहती है, दिस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोसेसिंग ऑल योर इन्फॉर्मेशन। जो इन्फॉर्मेशन हम भेजते हैं प्रोसेस करने के लिए, अभी फॉर एग्जाम्पल मैंने सेव करने के लिए बोला, या डेटा को रीड करने के लिए बोला, या प्ले करने के लिए बोला, तो ऑल दिस थिंग्स आर रिस्पॉन्सिबल ऑन द बेसिस ऑफ दिस माइक्रो प्रोसेसर। तो माइक्रो प्रोसेसर जो है वो रिस्पॉन्सिबल बनता है सारे काम को अंजाम देने के लिए, प्रोसेस करने के लिए, ठीक है। और ये जो माइक्रो प्रोसेसर जो है वो उसकी जो स्पीड है, कितना फास्ट काम होगा, कितना फास्ट वो रिस्पॉन्स मिलेगा, अगर मैंने कोई चीज ओपन किया तो फास्ट ओपन हो गया, अगर मैं कोई चीज प्ले करना चाह रहा हूँ वो फास्ट प्ले हो गया, टाइम नहीं ले रहा है, तो वो सब किसके ऊपर डिपेंड करता है, उस माइक्रो प्रोसेसर की स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है। अगर माइक्रो प्रोसेसर अच्छा आप लोग यूज करेंगे, फास्ट वाला, हाई स्पीड वाला यूज करेंगे, तो आपको रिस्पॉन्स भी फास्ट मिलेगा। जो चीज आपने क्लिक किया, इंस्टेंट ऑफ क्लिक पे आपको वो रिस्पॉन्स मिलेगा, फटाक से रिस्पॉन्स मिलेगा। और ये जो माइक्रो प्रोसेसर है वो इसकी जो स्पीड वगैरह जो है वो किसके ऊपर है, किसके टर्म्स में होती है, गीगाहर्ट्ज। और आज तो आगे भी और एडवांस जैसे होते जाते हैं वैसे वैसे उसका वैल्यू बढ़ते जाती है। तो डिपेंडिंग अपॉन इट स्पीड, माइक्रो प्रोसेसर की स्पीड के हिसाब से हम लोग को उतना अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। रिस्पॉन्स का मतलब समझ में आया, जैसे मैंने कुछ टास्क दिया तो जल्दी से मुझे रिस्पॉन्स मिलेगा, जल्दी से वो ओपन करके बताएगा, शो करके बताएगा। तो माइक्रो प्रोसेसर जो है वो मेन रिस्पॉन्सिबल है हमारी जो भी थिंकिंग के काम के लिए। जो अगर फॉर एग्जाम्पल मैंने 2+3 बोला तो 2+3 इज इक्वल टू कितना होता है, 5। ये सब एक्शन कौन लेने वाला है, माइक्रो प्रोसेसर लेने वाला, वो सब करके बताएगा, वो सब हमको शो करके बताएगा, दिखा के बताएगा 2+3 = 5। तो ये सारे एक्शंस का ये केयर, ये सब जो वो टेक्स प्लेस होता है कहाँ पे होता है, माइक्रो प्रोसेसर में होता है। तो जैसा कि आपको ये चिप जो नजर आ रही है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ माइक्रो प्रोसेसर, जैसे इंटेल पेंटियम 4 और भी i3 कोर i5 आप लोग सब सुनते होंगे, तो ये सब नथिंग बट माइक्रो प्रोसेसर है। तो जितना माइक्रो प्रोसेसर में एडवांस वर्जन होते जाता है, उतना स्पीड बढ़ते जाती है, उतना ज्यादा टास्क होता है, यानी एक साथ हम लोग बहुत सारे मल्टीटास्किंग करने लगते हैं। हम लोग यहाँ से कैमरे में भी देख रहे हैं, प्रिंट भी मार रहे हैं, रिकॉर्डिंग भी कर रहे हैं, ऑडियो भी चालू है। तो जैसा माइक्रो प्रोसेसर होगा वो सब वैसे वैसे टास्क को भी वो क्या करते जाएगा, हैंडल करते जाएगा, उतने सारे टास्क को भी एक साथ वो क्या करते जाएगा, हैंडल करते जाएगा। वरना अगर माइक्रो प्रोसेसर की स्पीड कम होगी तो वो एक ही टास्क को करने में इतना टाइम लेगा। तो जितना ज़्यादा स्पीड होगी माइक्रो प्रोसेसर की, उतना ज़्यादा मल्टी टास्किंग हम उसको अच्छे से कर सकते हैं, यानी बिना रुकावट के, बिना हैंगआउट होने के। सो दैट्स व्हाई माइक्रो प्रोसेसर इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन कंप्यूटर सिस्टम, जिसको सीपीयू कहते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहते हैं, और जिसकी स्पीड हाई होना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट जो हम लोग अंडरस्टैंड करेंगे मेमोरी से रिलेटेड, तो मेमोरी से रिलेटेड आपके सामने इधर पे स्क्रीन में दिख रहा है, इट इज फर्स्ट वन इज रैम। तो रैम इज स्टैंड फॉर रैंडम एक्सेस मेमोरी। रैंडम एक्सेस मेमोरी का क्या काम होता है, RAM temporarily store data that the computer is currently working on. RAM किसके लिए responsible होता है, temporary data को store करने के लिए। जो भी हम काम कर रहे हैं, अगर हमको temporary data store करना है, तो वो temporarily data कहाँ पे store होगा, RAM memory में store होगा। It requires for power to be turn on. तो RAM memory use करने के लिए हम लोग को power की requirement रहेगी, power supply turn on रहना चाहिए। जैसे अगर पावर बंद हो जाएगा तो रैम में अगर डेटा आपने सेव नहीं करके रखे हो तो वो डेटा इरेज हो जाएगा। तो दैट्स व्हाई इट इज नेसेसरी फॉर अस टू स्टोर, टू सेव द डेटा फर्स्ट व्हेनेवर वी आर यूजिंग रैम मेमोरी। जब भी हम रैम मेमोरी यूज कर रहे हैं
तो हम लोग को ये प्रिकॉशन हमेशा देखना है कि हमने डेटा सेव किया है कि नहीं किया है। अगर पावर गलती से भी या कुछ भी चेंजेस कुछ भी कॉज की वजह से बंद हो जाता है तो वो डेटा भी क्या हो जाएगा, इरेज हो जाएगा, चला जाएगा। सो इट इज द डिटरमाइनिंग फैक्टर इन हाउ फास्ट योर एप्लीकेशन और सॉफ्टवेयर रन। और ये आप लोग अभी अंडरस्टैंड करोगे, जितना रैम मेमोरी अच्छा होगा उतना आपका ओपन फास्ट होगा, है ना। आप लोग रैम मेमोरी स्लॉट बढ़ाते हो ना, अगर आपको जैसे अभी हायर वर्जन विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करना है, अभी जैसे आज के तारीख में विंडोज 10 विंडोज 12 वगैरह यूज करना है, तो उसके लिए आपको रैम मेमोरी भी बढ़ाना पड़ता है ताकि वो फास्ट रिस्पॉन्स दे, फास्ट ओपन हो। जितना रैम मेमोरी अच्छा होगा उतना आपका एकदम सेकेंडों में आपका पीसी ऑन हो जाएगा, टर्न ऑन हो जाएगा। जैसे सीपीयू का बटन प्रेस किए, इफ योर रैम मेमोरी इज लार्ज इज मोर देन योर पीसी विल टर्न ऑन, ऑपरेटिंग सिस्टम विल टर्न ऑन इंस्टेंटेनियसली, इंस्टेंटेनियसली टर्न ऑन हो जाएगा विदिन अ सेकेंड। सो डिपेंडिंग अपॉन रैम मेमोरी के हिसाब से ही आपका जो पीसी जो टर्निंग ऑन वगैरह जो होता है वो फास्ट होता है। द इंफॉर्मेशन इन रैम गोज अवे वंस द कंप्यूटर इज टर्न ऑफ। और यहाँ पे वही चीज डिस्क्राइब किया जो मैंने बोला था कि जो भी इंफॉर्मेशन है अगर रैम मेमोरी में अगर टर्न ऑफ हो जाता है, कंप्यूटर टर्न ऑफ हो जाता है, तो वो रैम मेमोरी से वो डेटा क्या हो जाता है, चले जाता है, अगर आपने सेव किए हुए नहीं हो तो। सो इट इज इम्पॉर्टेंट टू सेव एनी वर्क यू वॉन्ट टू कीप। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि जो भी डेटा आप क्या यूज करना चाहते हो उसको सेव करके रखो, उसको सेव करो। अगर आपको वो डेटा चाहिए तो उसको सेव करके रखो। और यहाँ पे एक सेंटेंस दिया हुआ, इट इज मेजर्ड इन मेगाबाइट्स। ये पुराना है मेगाबाइट्स, आज के टाइम पे तो जीबी में होता है, 2 GB रैम, 8 GB रैम, रैम मेमोरी हम लोग जो देखते हैं यूज करते हैं अपने मदरबोर्ड के स्लॉट में, हम लोग उसको लगाते हैं पिक करते हैं। तो रैम मेमोरी उतना बढ़ाएंगे एक्सपांड करेंगे तो उतना अपना ऑपरेटिंग सिस्टम फास्ट ओपन होगा, इंस्टेंटेनियसली ओपन होगा। तो आज के टाइम पे तो जीबी में हम लोग देखते हैं, इट इज नॉट इन एमबीस, जीबी। सो आई थिंक ये आप लोगों को समझ में आओगे रैम मेमोरी। तो रैम मेमोरी बेसिकली काय के लिए यूज होता है, क्या चीज स्टोर करने के लिए, टेम्पररीली डेटा को स्टोर करने के लिए। टेम्पररी अगर डेटा आपको यूज करना है तो आप रैम मेमोरी का यूज करो। नेक्स्ट वन जो है वो आपके सामने जो है वो नेक्स्ट मेमोरी जो है वो रीड ओनली मेमोरी। रीड ओनली मेमोरी, रॉम मेमोरी, ये किस लिए यूज होती है? दिस रीड ओनली मेमोरी विच इज द परमानेंट टाइप ऑफ मेमोरी द कंप्यूटर स्टोर द इंफॉर्मेशन। अब ये जो रॉम मेमोरी, अगर आपको कोई डेटा परमानेंटली स्टोर करना है तो वहां पे रॉम मेमोरी यूज होती है। कोई भी डेटा आपको परमानेंटली स्टोर करना है यानी आपको उसमें चेंजेस अब नहीं लेके आना है, एक बार आपने वो डेटा स्टोर करके रख दिए तो अब आपको तो कौन सी मेमोरी का यूज होता है? रॉम मेमोरी का यूज होता है। बेसिकली रॉम मेमोरी ना ये मैन्युफैक्चरर लोग यूज करते हैं, जब वो कंप्यूटर सिस्टम को बनाते हैं तो कुछ अपने को डेटा ऐसे हैं जो वो लगते ही लगते हैं, जैसे कंप्यूटर को ओपन करने के लिए कुछ परमानेंटली वो डेटा चाहिए, वो परमानेंटली डेटा नहीं चाहिए, तो ये रॉम मेमोरी का यूज होता है। तो रॉम मेमोरी एक्चुअली ये जिसलिए आप लोगों को दिख रहा होगा, इट स्टोर द इन्फॉर्मेशन इवन वेन द कंप्यूटर इज शट डाउन। तो अगर कंप्यूटर शट डाउन भी होता है तो भी वो डेटा स्टोर किया हुआ रहेगा, क्योंकि वो क्या है, परमानेंटली है, वो चेंजेस नहीं होता है उसके अंदर, हम चाह के भी चेंजेस नहीं कर सकते हम लोग, सिर्फ उसको क्या, इसलिए उसको क्या बोलते हैं, रीड ओनली। रीड का मतलब खाली पढ़ो, राइट मत करो, उसके अंदर राइट नहीं कर सकते, लिख नहीं सकते, चेंजेस नहीं लेके आ सकते। यस इट्स अ रिक्वेस्ट टू एवरीवन प्लीज म्यूट, क्योंकि मैं सुन नहीं रहा हूँ आप लोग की ऑडियो को। तो अगर कुछ भी डिस्टर्बेंस आप लोग क्रिएट कर रहे हो अपने ऑडियो को अनम्यूट करके, तो मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि उस ऑडियो को म्यूट ही रखो, अदरवाइज मैं भी नहीं अंडरस्टैंड कर पाऊंगा कि आप लोग क्या बोल रहे हो, क्या इन्फॉर्मेशन। मैं जस्ट लेक्चर ले रहा हूँ, डिलीवर कर रहा हूँ, मैंने अपना यहाँ से स्पीकर बंद करके रखा है, स्पीकर को मैंने ऑन नहीं किया है, तो मैं आपकी आवाज़ को नहीं सुन सकता। तो अभी चैट में अभी किसी ने कमेंट किया है, प्लीज अपना माइक जो है वो क्या करो, म्यूट ही करके रखो, अननेसेसरी अनम्यूट मत करो, डिस्टर्बेंस मत क्रिएट करो लेक्चर में। अगर आपको कुछ डाउट होता है, कुछ ऐसा है, तो चैट बॉक्स में कमेंट करो। ओके थैंक यू। तो रॉम मेमोरी जो है वो किस लिए यूज होती है? परमानेंट डेटा को स्टोर करने के लिए यूज होती है। और इसका डेटा अगर आपका पीसी बंद भी पड़ता है, शट डाउन भी होता है, तो भी डेटा इसका अवेलेबल रहेगा, और हम इसके अंदर चेंजेस नहीं लेके आ सकते, हम अपनी तरफ से इसके अंदर डेटा को चेंज नहीं कर सकते, वो परमानेंटली स्टोर किया हुआ रहता है। और यहाँ पे सेंटेंस में आपको दिख रहा होगा, रॉम इज जनरली इंस्टॉल्ड बाय द मैन्युफैक्चरर ऑफ द कंप्यूटर एज अ पार्ट ऑफ इट्स सिस्टम। तो जो रॉम है वो बेसिकली कौन लोग यूज करते हैं? रॉम मेमोरी मैन्युफैक्चरर लोग यूज करते हैं, जहाँ पे डेटा को परमानेंटली स्टोर करके रखना होता है।
तो जब कंप्यूटर सिस्टम बनाया जाता है तो रोम मेमोरी का यूज किया जाता है, वहाँ पे मैन्युफैक्चरर अपना परमानेंटली डेटा जो है इंस्टॉल करके रखना होता है, जो काम लगना ही वाला है, जो बार बार टास्क होने ही वाला है, जैसे टर्न ऑन करने के लिए जो टास्क बार बार करना ही है आपको डेस्कटॉप पे लेके आना ही है, तो वो सब प्रोग्राम जो है उसमें रोम मेमोरी में सेव किए हुए रहते हैं, जो हमेशा लगने वाली जो चीज़ है, जो परमानेंटली लगने वाली जो चीज़ है, तो दैट ऑल डेटाज आर इंस्टॉल्ड इन रोम मेमोरी। ठीक है, तो आई थिंक ये क्लियर हुआ होगा आपको रैम मेमोरी और रोम मेमोरी के बारे में। हाँ, अभी आते हैं हम लोग नेक्स्ट जो इम्पॉर्टेंट है कि हाउ इज कंप्यूटर मेमोरी मेजर्ड, कंप्यूटर की जो मेमोरी है वो किस तरीके से मेजर की जाती है, कंप्यूटर की जो मेमोरी है यानी हम लोग जो भी बोलते हैं रैम मेमोरी 2 GB 8 GB, तो आगे लास्ट में जो बी लगता है वो बी किसके लिए स्टैंड होता है, वो क्या चीज़ के लिए स्टैंड होता है, वो चीज़ के बारे में जानना हम लोगों को ज़रूरी है। तो कंप्यूटर मेमोरी इज मेजर इन बाइट्स, तो कंप्यूटर की जो मेमोरी है वो किस में मेजर की जाती है, बाइट्स में मेजर की जाती है। नाउ अभी हम लोग को ये अंडरस्टैंड करना है कि बाइट्स का मतलब क्या, व्हाट इज बाइट, बाइट क्या है, तो ये चीज़ आपको जानना बहुत ज़रूरी है। कंप्यूटर का देखिए, कंप्यूटर जो है ना वो इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है, उसको डिजिटल बोलते हैं। डिजिटल, डिजिटल मतलब क्या, जो चीज़ सिर्फ ना लॉजिक 0 लॉजिक 1 पे काम करे ना उसको बोलते हैं डिजिटल। तो कंप्यूटर जो है ना वो अपना डिजिटल चीज़ है जिसके अंदर हम जो भी लिखते हैं, हम जो भी काम करते हैं, वो सब अंदर जाके ना सब किस में काम होता है, वंस एंड जीरोस में काम होता है, लॉजिक 0 लॉजिक 1 में काम होता है। तो अभी हम लोग को ये अंडरस्टैंड करना है कि कंप्यूटर की मेमोरी किस में मेजर होती है, बाइट्स में मेजर होती है। जैसा कि मैं आपको बोल रहा था पहले MBs में होता था, अब आजकल GBs वगैरह में आ गया है, वर्जन अपडेट होते आता है। आप कोई भी रिकॉर्डिंग वगैरह सेव करके रखते हो, कोई भी फाइल सेव करके रखते हो तो लिख के आता है ना, ये 10 MB की है, 11 MB की है, 15 MB की है, तो आगे भी MB, तो M स्टैंड फॉर मेगा, B स्टैंड फॉर बाइट। तो जो B जो है ना वो आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, वो हर जगह आपको B नजर आएगा। तो पहले तो ये हम लोग अंडरस्टैंड करने का, व्हाट डू यू मीन बाय बाइट, बाइट किसे कहते हैं, व्हाट इज बाइट। तो यहाँ पे लिखा हुआ है विच इज अ यूनिट ऑफ स्टोरेज कैपेबल ऑफ होल्डिंग अ सिंगल कैरेक्टर। एक सिंगल कैरेक्टर को भी स्टोर करने के लिए एक बाइट की जरूरत पड़ती है। अगर मैं अल्फाबेट A भी लिखूं तो अल्फाबेट A भी जो है वो जो स्टोर होगा उसकी भी जो यूनिट होगी वो एक सिंगल बाइट मिनिमम होगी होगी। तो अभी हम लोग को बाइट के बारे में जानने का, अंडरस्टैंड करने का, व्हाट डू मीन बाय बाइट। तो जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि जो भी कंप्यूटर की लैंग्वेज है जो भी है वो सिंगल डिजिट नहीं, वंस एंड जीरोस की डिजिट में होता है। तो जो सिंगल डिजिट है, एक सिंगल डिजिट जो कि 0 और 1 हो सकती है उसको बोलते हैं बिट। एक सिंगल डिजिट जो क्या हो सकती है, या तो लॉजिक 0 बोल सकते हैं, या तो 0 नंबर की हो सकती है, या नहीं तो उसमें 1 नंबर हो सकता है, 0 और 1 के अलावा कुछ नहीं। तो 0 और 1 वाली जो एक सिंगल डिजिट, एक सिंगल जो नंबर वाली चीज़ है उसको बोलते हैं बिट। और ऐसे 8 के कॉम्बिनेशन बिट को बोलते हैं बाइट, 1 बाइट। जैसे कि अगर मैं आपको काउंट करके बताऊं, ये एक डिजिट है, सेकंड डिजिट है, थर्ड डिजिट है, फोर्थ डिजिट है, फिफ्थ है, सिक्स्थ है, सेवन है, एट। तो ये जो 8 डिजिट का ये जो कॉम्बिनेशन है, 8 डिजिट का जो कॉम्बिनेशन है, इस 8 डिजिट के कॉम्बिनेशन को बोलते हैं 1 बाइट। इस 8 डिजिट का कॉम्बिनेशन को बोलते हैं 1 बाइट। और ये स्टोरेज यूनिट है कंप्यूटर सिस्टम में, 1 बाइट। सो इफ आई आस्क यू व्हाट इज बाइट, हाउ मेनी नंबर ऑफ बिट्स आर देयर इन 1 बाइट, तो उसका आंसर क्या है, कितने नंबर ऑफ बिट्स होते हैं एक बाइट में, रिप्लाई इन चैट बॉक्स, हाउ मेनी नंबर ऑफ बिट्स आर देयर इन अ सिंगल बाइट, एक सिंगल बाइट में कितने नंबर ऑफ बिट्स होते हैं, 8। वेरी गुड। और वो एक बिट क्या होता है, वो एक बिट क्या होगा, जो एक बिट है वो क्या क्या हो सकता है, 1 डिजिट है, बराबर है, वो 1 डिजिट क्या क्या हो सकता है, एक सिंगल डिजिट की बात करो, वो जो सिंगल डिजिट उसको बिट बोलते हैं, वो बिट क्या क्या हो सकता है, आइदर 0 और 1। वेरी गुड, 0 या 1। वेरी गुड, ठीक है, 0 या 1 हो सकता है, वेरी गुड। तो ये जो एक सिंगल डिजिट जो 0 या 1 हो सकती है उसको बिट बोलते हैं। और ऐसे कितने बिट का कॉम्बिनेशन, 8 बिट का कॉम्बिनेशन बनता है 1 बाइट। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि बाइट मतलब क्या,
ये सब लॉजिक जीरो लॉजिक वन का काम है। कंप्यूटर सिस्टम में जो भी काम होता है सब अंदर किस में होता है, जीरो और वन में होता है। तो ऐसे 8 बिट का कॉम्बिनेशन बनता है 1 बाइट। और उसी तरीके से अगर किलो बाइट की बात करेंगे तो उस किलो बाइट में कितने बाइट्स होंगे, उस किलो बाइट में कितने बाइट्स होंगे, रिप्लाई इन चैट बॉक्स, उस किलो बाइट में हाउ मेनी नंबर ऑफ बाइट्स, 1 किलो बाइट इज इक्वल टू हाउ मेनी नंबर ऑफ बाइट्स, वेरी गुड 1000, वेरी गुड। तो यहाँ पे भी आपको दिख रहा है 1000 बाइट्स, तो 1 किलो बाइट में 1000 बाइट्स। उसी तरीके से 1 मेगा बाइट्स में इज इक्वल टू हाउ मेनी नंबर ऑफ बाइट्स, 1 मिलियन बाइट्स। सिमिलरली 1 गीगाबाइट्स में कितने, हाउ मेनी नंबर ऑफ बाइट्स, 1 बिलियन बाइट्स। यानी आगे 3-3 जीरो और बढ़ाते जाओ, ठीक है। इसमें आगे 3 जीरो बना दोगे 1 मेगाबाइट बनेगा, इसके आगे 3 जीरो बना दोगे तो 1 गीगाबाइट बनेगा, यानी तो उसको 1 बिलियन बाइट्स भी बोलते हैं। ओके क्लियर, यहाँ तक क्लियर सब लोग को, क्लियर है यहाँ तक, समझ में आई बात आप लोग को? रिप्लाई इन चैट बॉक्स प्लीज। थैंक यू। तो हम लोग ने अभी तक क्या क्या अंडरस्टैंड किया है, हम लोग ने सीपीयू के बारे में अंडरस्टैंड किया, रैम मेमोरी के बारे में अंडरस्टैंड किया, रोम मेमोरी के बारे में अंडरस्टैंड किए, और हम लोग ने ये अंडरस्टैंड किए जीरो और वन का मतलब क्या। जीरो और वन का मतलब देखिए, लॉजिक जीरो लॉजिक वन, जैसे अपनी स्विच, एक स्विच है, स्विच का काम क्या है, खाली बंद और क्या होगा, चालू होगा। तो उसी तरीके से कंप्यूटर लैंग्वेज में ना ये जो सिंगल डिजिट जो जीरो और वन है वही काम है, समझे। बंद मतलब जीरो, चालू मतलब वन, बंद मतलब जीरो, चालू मतलब वन। तो यही लॉजिक हम लोग को अंडरस्टैंड करना है। ये सब वोल्टेज के टर्म में आपको समझ में आएगा, आगे भी समझोगे तो। जो कंप्यूटर की जो लैंग्वेज है ना वो सब किस में होती है, जीरो और वन में होती है। जीरो का मतलब नहीं, वन का मतलब यस, हाँ और ना, जैसा हम लोग बोलते हैं स्विच का ऑन और ऑफ वैसा। वोल्टेज मिल रहा है तो 5 वोल्ट, वोल्टेज नहीं मिल रहा है तो 0 वोल्ट। तो ये जीरो और वन कुछ ना कुछ चीज रिप्रेजेंट करते हैं कंप्यूटर के टर्म में, कुछ ना कुछ क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो क्लियर समझ में आया जीरो और वन का मतलब क्या। जैसे मैंने एग्जांपल दिया स्विच में कैसा ऑन और ऑफ होता है, उसी तरीके से कंप्यूटर की लैंग्वेज में लॉजिक जीरो लॉजिक वन का भी कुछ ना कुछ मीनिंग है। यानी ये जरूर, ये लॉजिक जीरो भी कुछ ना कुछ रिप्रेजेंट कर रहा है और लॉजिक वन कुछ ना कुछ रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये सब पैटर्न जो जीरो और वन है उसको बोलते हैं बिट, और ऐसे 8 बिट का कॉम्बिनेशन बनता है 1 बाइट। ओके क्लियर, ठीक है। और कोई क्वेश्चन कोई रेस किया था, कोई और दूसरा क्वेश्चन था? जीरो और वन का मीनिंग क्लियर किया मैंने, और कोई क्वेश्चन रेस किया था किसी ने? ठीक है आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं मदरबोर्ड। तो आप लोग मदरबोर्ड भी देखते हैं इधर पे, जब आप सीपीयू ओपन करते हैं तो सीपीयू के अंदर इधर पे मेन आपको ये मदरबोर्ड भी इस तरीके से नजर आएगा। दिस इज मदरबोर्ड। नाउ मदरबोर्ड क्या है, क्या चीज है ये, इसके बारे में भी एक्सप्लेनेशन यहाँ पे दिया हुआ है। द मदरबोर्ड इज द मेन सर्किट बोर्ड दैट कनेक्ट्स ऑल अदर इंटरनल कंपोनेंट्स सच एज सीपीयू एंड मेमोरी। तो जो मदरबोर्ड है जो सीपीयू के अंदर, वो बहुत इंपॉर्टेंट बोर्ड है। वो क्या करता है, डेट कनेक्ट्स ऑल अदर इंटरनल कंपोनेंट्स सच एज सीपीयू एंड मेमोरी। तो इंटरनल कंपोनेंट जितने भी होते हैं सीपीयू के अंदर के, जितने भी अंदर के इंटरनल कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे इंटरनल कंपोनेंट्स में क्या क्या आता है, इंटरनल कंपोनेंट्स में क्या क्या आएगा, मेमोरी आएगा, रैम रोम आएगा, प्रोसेसर आएगा, और क्या आएगा, पावर सप्लाई के लिए वो स्लॉट आएगा। तो जितने भी इंटरनल है, बायोस, बेसिक इनपुट आउटपुट सेक्शन, तो मदरबोर्ड रिस्पॉन्सिबल है वो सारी चीज को कम्युनिकेट करने के लिए, कनेक्ट करने के लिए। तो मदरबोर्ड में सारी चीजें, जो भी कंपोनेंट्स जो मैं बता रहा था, वो सब चीज क्या रहते हैं, कनेक्टेड किए हुए रहते हैं। इंटरनल कंपोनेंट्स सच एज सीपीयू एंड मेमोरी वगैरह सब कनेक्ट किए हुए रहते हैं मदरबोर्ड में। अब ये क्या है, इट्स लाइक द ब्लड वेसल। ये कैसा समझा रहे, इट्स लाइक द ब्लड वेसल इनसाइड द ह्यूमन बॉडी विच कनेक्ट टू ऑल द वाइटल ऑर्गन्स। यानी मदरबोर्ड उसी तरीके से, जिस तरीके से अपने ह्यूमन बॉडी में ब्लड वेसल होता है जो कनेक्ट किया हुआ रहता है सारे इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स के साथ में, तो उसी तरीके से ये मदरबोर्ड भी सारे इंपॉर्टेंट जो
कंपोनेंट है उनके साथ में क्या रहता है, ये कनेक्टेड किया हुआ रहता है। जैसे इम्पोर्टेंट कंपोनेंट्स कैसे रैम रोम प्रोसेसर और ये बायोस और ये अपने जो भी अपना स्टोरेज डिवाइसेस है उसके साथ में मदरबोर्ड जो है कनेक्शन करता है। सो इंस्टेड ऑफ ब्लड वेसल द मदरबोर्ड यूजेस टाइनी इलेक्ट्रिकल पार्ट्स टू कनेक्ट ईच पार्ट ऑफ द कंप्यूटर सिस्टम। तो यहाँ पे मदरबोर्ड क्या यूज करता है, इलेक्ट्रिकल पार्ट्स यूज करता है उनके साथ में आपस में कनेक्शन होने के लिए। तो ये मदरबोर्ड का एक एग्जांपल आपको इधर पे दिख रहा है जहाँ पे क्या क्या कनेक्शन किए हुए, वो सब इलेक्ट्रिकल पाथ के थ्रू कनेक्टेड रहते हैं आपस में, सबके बीच में इलेक्ट्रिकल कनेक्शन रहता है। उस इलेक्ट्रिकल कनेक्शन के बीच में वो लोग सब क्या रहते हैं, आपस में कनेक्टेड रहते हैं। वन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑन द मदरबोर्ड इज द बायोस। जो एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है मदरबोर्ड में वो बायोस होता है। ये जो आपको नजर आ रहा है इधर पे सिल्वर कलर में, इट इज नोन एज बायोस, जिसका फुल फॉर्म है बेसिक इनपुट आउटपुट सेक्शन, विच इज वेयर द कंप्यूटर सेटिंग्स आर स्टोर एंड चेंज। तो जो भी कंप्यूटर की सेटिंग वगैरह हम लोग करते हैं वो सब कहाँ पे हम लोग कहाँ से करते हैं, हम लोग बायोस से करते हैं, बेसिक इनपुट आउटपुट सेक्शन से। कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम अपने को इंस्टॉल करना है तो वो सब हम लोग कहाँ पे सब सेव करके रखते हैं, बायोस सेक्शन में, बेसिक इनपुट आउटपुट सेक्शन में। हम लोग को बूट करना होता है तो बूट करने के लिए हम लोग कहाँ पे जाते हैं, कौन से सेटिंग में जाते हैं, बायोस सेटिंग में जाते हैं। तो सारी चीज इधर पे सब स्टोर होती है। सो एक इम्पॉर्टेंट पार्ट मदरबोर्ड पे ये भी रहता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सेक्शन। इसके बारे में भी अलग से हम लोग देखेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे, पढ़ेंगे। सो वन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑन द मदरबोर्ड इज द बायोस, जहाँ पे सारी कंप्यूटर की सेटिंग वगैरह हम लोग स्टोर रखते हैं, चेंज भी करते हैं, एडिट भी करते हैं इधर पे। आई थिंक क्लियर हुआ आप लोगों को मदरबोर्ड क्या है। मदरबोर्ड जो है सीपीयू का मेन पार्ट है, जहाँ से सारे कनेक्टिविटी होती है डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर सिस्टम के, जो अंदर मेमोरी जो होती है उनके बीच में कनेक्शन, और प्रोसेसर जो है उनके बीच में कनेक्शन, पोर्ट्स के बीच में कनेक्शन, सारे सब जो सेटअप है वो किस में होता है, मदरबोर्ड में होता है। तो ये है अपना बायोस, बेसिक इनपुट आउटपुट सेक्शन। फुल फॉर्म क्या है इसका, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। व्हेन द कंप्यूटर इज फर्स्ट टर्न ऑन अनबूटेड, द बायोस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर एस्टेब्लिशिंग बेसिक कम्युनिकेशन विद ऑल द कंप्यूटर पार्ट्स। जब भी हम लोग कंप्यूटर सिस्टम को पहला जब ऑन करते हैं तो बायोस जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है ऑन होने के लिए। अगर प्रॉपरली हम लोग सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके नहीं रखे रहेंगे तो कंप्यूटर सिस्टम अपना ऑन नहीं होगा, प्रॉपरली ऑन नहीं हो पाएगा। तो जब भी हम लोग कंप्यूटर सिस्टम को टर्न ऑन करते हैं या बूट करते हैं तो हम लोग बायोस की सेटिंग में जाते हैं, और फिर वहाँ से हम लोग क्या करते हैं, कोई दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम वगैरह इंस्टॉल करते हैं। जैसे विंडोज 10 डालना हुआ अभी आपको तो बायोस की सेटिंग में जाके चेंज करना पड़ेगा, वहाँ पर जाके एडिट करना पड़ेगा। सो क्या है ये बायोस क्या है, इट इज़ अ प्रोग्राम विच वेक्स द कंप्यूटर अप, जो क्या करता है कंप्यूटर को क्या करता है, जगाता है, वेकअप। When you turn it on and reminds itself what part it has and what each part is supposed to do. तो जो कंप्यूटर को बताता है कि उसको क्या करना है और क्या उसको करना चाहिए, तो बताता है कंप्यूटर सिस्टम को उसको क्या करना है और क्या करना चाहिए। उसको अभी कंप्यूटर को ऑन कर देना चाहिए, कंप्यूटर को ऑन हो जाना चाहिए। तो बायोस के वजह से ये रिस्पॉन्सिबल होता है, कंप्यूटर क्या होता है, टर्न ऑन होता है। After booting and performing a few system check, it turns the computer over to your operating system. तो जब वो booting वगैरह हो जाती है, सब कुछ हो जाता है, boot हो जाता है, सब कुछ proper है, तब जाके वो कहाँ पे हम लोग को लेके आता है, operating system पे लेके आता है, Windows 10 पे लेके आता है। तो पहले जब turn on करते हैं तो computer boot होता है, boot होके वो check करता है कि सब चीज़ proper है, operating system properly available है। तो जब सब चीज प्रॉपरली अवेलेबल होती है तो फिर वो हमको कहाँ पे सामने लेके आता है, ऑपरेटिंग सिस्टम के पास लेके आता है। तब जाके हम लोग को दिखता है विंडोज 10 का विंडो दिखता है, आइकॉन दिखता है कि ओपन हो गया। तो कंप्यूटर सिस्टम को टर्न ऑन होने से लेके ऑपरेटिंग सिस्टम तक आने तक कौन चीज रिस्पॉन्सिबल होती है, बायोस रिस्पॉन्सिबल होती है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। तो बेसिक इनपुट आउटपुट सेक्शन अगर प्रॉपरली है, सब चीज उधर पे वेल प्रॉपर है, तो हम लोग का कंप्यूटर ऑन होके कहाँ पे पहुंचेगा, ऑपरेटिंग सिस्टम पे पहुंचेगा। अगर कुछ भी गड़बड़ है, कुछ भी करप्टेड है, तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, वापस से बूट करके हम लोग क्या करना पड़ेगा, न्यू सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा। अगर सब प्रॉपर रहेगा तो फिर वो ऑन होके तब कहाँ पे जाएगा, हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम तक लेके आएगा। तो बूटिंग के लिए जो चीज़ रिस्पॉन्सिबल, जब हम लोग बूटिंग का मतलब समझ में आया,
बूट मतलब हम लोग जब वो कंप्यूटर टर्न ऑन हो रहा होता है, स्टार्ट हो रहा होता है, तो उसको बूट बोलते हैं। तो वहां पे जब वो चीज किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, बायोस की वजह से रिस्पॉन्सिबल होता है। जब हम कंप्यूटर को टर्न ऑन करें तो वो हमको ऑपरेटिंग सिस्टम तक लेके आने का काम करता है। तो आई होप आप लोगों को अभी यहाँ तक समझ में आया होगा। आज के लेक्चर के लिए इतना ही। मैंने आज भी बहुत सारी चीज कवर कर दिया, फिर भी नाउ इन अवर टुडेज लेक्चर वी हैव अंडरस्टूड व्हाट डू यू मीन बाय सीपीयू, माइक्रोप्रोसेसर क्या होता है वो हम लोग ने अंडरस्टैंड किए, उसके बारे में जाने। देन वी हैव सीन डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेमोरी, दैट इज रैम मेमोरी, रोम मेमोरी। ये हम लोग ने दोनों टाइप की मेमोरी को देखे, अंडरस्टैंड करे। रैम मेमोरी इज यूज फॉर टेम्पररी स्टोरेज ऑफ डेटा एंड रोम मेमोरी इज यूज फॉर परमानेंटली स्टोरेज ऑफ डेटा। फिर नेक्स्ट हम लोग ने ये अंडरस्टैंड करे कि कंप्यूटर की मेमोरी कौन सी चीज में मेजर होती है, उसकी यूनिट क्या होती है। तो कंप्यूटर की मेमोरी जो यूनिट जो है उसका मेजरमेंट यूनिट वो क्या है, बाइट है। एंड बाइट इज नथिंग बट इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ 8 सिंगल डिजिट विच कैन आइदर बी लॉजिक 0 और लॉजिक 1। अब एक किलो बाइट, किलो आप लोग किलो तो जानते हैं ना, अभी आपको बोलो 1 किलोग्राम तो उसमें कितने ग्राम्स होते हैं, 1000 ग्राम। तो उसी तरीके से अगर मैं बोलूं 1 किलो बाइट तो उसके अंदर कितने बाइट्स रहेंगे, 1000 बाइट्स रहेंगे, 1000 बाइट रहेंगे। उसी तरीके से मेगा के लिए कितने हो जाएंगे, 6 बाइट, 1 मिलियन बाइट्स हो जाएंगे। गीगा बाइट्स के लिए 1 बिलियन बाइट्स, यानी सबके आगे 3-3 जीरो बढ़ जाएगा। ये 1 किलो बाइट्स में 3 जीरो और बढ़ा देंगे तो 1 मेगा बाइट बढ़ेगा, और 1 मेगा में 3 जीरो और बढ़ा देंगे तो 1 गीगा बाइट बनेगा, और उसको 1 बिलियन बाइट्स भी बोल सकते हैं, है ना। समझ में आया, जैसे हम लोग को पता है ना किलोग्राम, तो 1 किलोग्राम में कितने ग्राम्स होते हैं, तो 1000 ग्राम होते हैं। तो वैसे 1 किलोबाइट्स में कितने बाइट्स होंगे, 1000 बाइट्स होंगे। फिर नेक्स्ट हम लोग ने अंडरस्टैंड किया मदरबोर्ड। मदरबोर्ड जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, दूसरे दूसरे पार्ट्स ऑफ इंटरनल पार्ट्स ऑफ सीपीयू में जो कनेक्शन करने के लिए इन्वॉल्व होते हैं वो मदरबोर्ड में होते हैं। मदरबोर्ड में सब सेटअप किया होता है, प्रोसेसर का, रैम का, पावर सप्लाई का, पोर्ट्स का, सबका कनेक्शन किस में किया हुआ रहता है, मदरबोर्ड में किया हुआ रहता है। एक सिंगल बोर्ड है, एक सिंगल इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड है जिसमें सारे इंटरनल पार्ट्स ऑफ द कंप्यूटर सिस्टम के बीच में कनेक्शंस किया हुआ रहता है। फिर नेक्स्ट हम लोग ने अभी ये लास्ट टॉपिक ये अंडरस्टैंड किया बायोस के बारे में, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम जो किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है अपने कंप्यूटर को टर्न ऑन होके कहाँ तक लेके आने के लिए, ऑपरेटिंग सिस्टम तक लेके आने के लिए। जब हमको बूट वगैरह करना होता है या कुछ भी चेंजेस लेके आना होता है अपने कंप्यूटर सिस्टम में, या क्यू या कोई न्यू ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना होता है, तो उसमें किस में चेंजेस करना पड़ता है हम लोग को, बायोस में चेंजेस करना पड़ता है, बायोस में सेटिंग में जाके चेंजेस करना पड़ता है। सो आई होप दैट्स ऑल फॉर टूडेज अवर लेक्चर। आई थिंक मैंने जो चीज़ आपको बताया होगा, समझाया होगा, वो शायद समझ में आई होगी। फिर भी आप लोगों को कुछ ऐसा कम डाउट रहेगा, कुछ भी ऐसा रहेगा नहीं समझ में आया, तो मैं ये लेक्चर की रिकॉर्डिंग भी आपको भेजूंगा, और कुछ क्वेश्चन रहेगा तो आप लोग जरूर कमेंट करना, मैसेज करना, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। टिल द टाइम प्लीज इसी तरीके से लेक्चर को ज्वाइन करते रहो, घर पे रहो, स्टे सेफ, और जो भी आप लोगों को होमवर्क बाकी के सब्जेक्ट के भी जो भी सब्जेक्ट के मिलते जा रहे हो उसको प्रॉपरली करते रहो, डन करते रहो। टिल द टाइम प्लीज स्टे एट होम, स्टे सेफ। थैंक यू वेरी मच फॉर लिसनिंग एंड अंडरस्टैंडिंग. Once again, thank you very much.